आप हमारे चैनल में पहले आए हैं तो पहले सब्सक्राइब कीजिए, फिर बेल आइकन को दबाइए और अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। थैंक यू। आपको हमारा चैनल डेवलप गुरु में स्वागत है। आज हम बात करेंगे यात्रियों की भीड़ को देखते हुए रेलवे ने बिहार के और बिहार से होकर गुजरने वाली 12 ट्रेनों में एक्स्ट्रा कोच लगाने का निर्णय लिया है। ये ट्रेन 1906463 दानापुर उधाना एक्सप्रेस में AC2 का एक, AC3 का एक कोच लगाई जाएगी। 1905857 उधाना मोंडवाडीन एक्सप्रेस 2 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 229010 पूरी बालसाड एक्सप्रेस में AC3 का एक कोच लगाई जाएगी। 1942221 पटना अहमदाबाद एक्सप्रेस में AC3 का एक और 2 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 1941718 अहमदाबाद इलाहाबाद एक्सप्रेस में AC3 का 3 और 1 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 22938 रीवा राजकोट एक्सप्रेस में 1 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 1905152 मुजफ्फरपुर बालसाड एक्सप्रेस में 1 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 1294344 बालसाड कानपुर एक्सप्रेस में 1 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 1932122 राजेंद्र नगर इंदौर एक्सप्रेस में 1 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 1931314 पटना इंदौर एक्सप्रेस में 1 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 229112 हावड़ा इंदौर शिप्रा एक्सप्रेस में 1 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। 1905453 मुजफ्फरपुर सूरत एक्सप्रेस में 1 स्लीपर कोच लगाई जाएगी। थैंक यू।